व्हाट्स अप गाइस। तो आज आपको नजारा थोड़ा अलग दिख रहा होगा। तो मैं अपने रूम के बाहर हूँ। इतने देर तक 3 दिन लगभग वीडियो नहीं डाल पाया क्योंकि मैंने कस्टमाइज कर लिया है अपना रूम। और आज होगा मेरा सेटअप टूर, प्लस मैंने खरीदा है नया पीसी। तो आज उसका खतरनाक पीसी बिल्ड करेंगे। चलो अंदर चलते हैं। 3, 2, 1 और हम आ गए अपने रूम में। ये कौन है भाई, इसे भी दिखाओ। हेलो गाइस, तो ये है नंदे मेरा दोस्त। तो चलिए शुरू करते हैं अपने खतरनाक पीसी बिल्ड को। हाँ, हेलो व्हाट्स अप गाइस। तो कैसे आप सभी लोग। तो आज आपको मेरे चेहरे पे चंद्रकोर दिख रही होगी। आज है शिव जयंती स्पेशल, इसलिए चंद्रकोर लगा ली। तो भाई अथर्वाइज हमारा कैमरे में यहाँ पे आपको डब्बे के पीछे अभी दिख रहा होगा। तो भाई ये पहला मेन बॉक्स, मतलब जो क्या बोलते हैं उसको, कैबिनेट रहता है ना सीपीयू का, उसका बॉक्स है ये कैबिनेट का। तो ओके है ये बॉक्स। और भाई नजदीक क्या हम नजदीक आते हैं, चलो रहने देते हैं भाई। अभी थोड़ा सा दूर हाँ चल। हाँ भाई अभी यहीं पे खड़ा हो जा। तो भाई यहाँ पे स्पेसिफिकेशन दिए हैं, उसमें 2 पोर्ट्स है, ड्राइव बेस और 3 ड्राइव बेस है इंटरनल। और इंटरनल SSD का एक पोर्ट है। एक्सपेंशन स्लॉट्स है ये, मतलब अगर आप चाहते हो तो मतलब क्या बोलते हैं, रैम एक्सटेंड कर सकते हो। तो भाई बाकी का सब भी है वैसा ही है। फिर वापस यहीं पे बैठ जाते हैं। तो भाई बक्से के अंदर बक्सा नीचे रख देते हैं। और अभी मेन बात करते हैं, तो हम क्या क्या यूज कंपोनेंट यूज करने वाले हैं इस पीसी के लिए। पहला तो कैबिनेट फिक्स हो गया। तो आप ये कैबिनेट आप बदल भी सकते हो। वैसे गेमिंग कैबिनेट नहीं है, अपना बजट पीसी है, इसलिए बजट में आने के लिए इतना चलता है। और जब मैं ले रहा था तब मैंने RGB का सोचा ही नहीं, ऑफलाइन में इतना अवेलेबिलिटी ही नहीं। तो अभी अगली बात क्या है भाई, क्या लगता है तो भाई अगला कंपोनेंट है रैम लेंगे हम 8GB के एक्सट्रीम हाइनिक्स की। और स्टोरेज की बात करें तो हम लेंगे 128GB SSD। वो मतलब C ड्राइव में रखेंगे, स्पीड कंप्यूटर अच्छा देगा। और बाकी के मतलब स्टोरेज HDD लेंगे 1TB सीगेट की। और अपनी SSD है किंगस्टन की। तो और अपना प्रोसेसर वगैरह सब सामान अंदर है। तो भाई मैंने गिराए नहीं, ऐसा कुछ रहा है मजे के लिए। तो भाई अभी अरे भाई क्या कर रहा है भाई, अभी सच में गिर गया। तोड़ देगा क्या भाई अभी झूठ नहीं बोल रहा, अभी सच में भाई ऐसा पकड़। तो भाई ये Asus का प्राइम S310 CS है R2.1। ये अच्छा प्रोसेसर है बहुत। अरे भाई गलती कर दी, R2.0। तो भाई तू भाई बहुत होशियार है, बस होशियार लड़का है। तो भाई अभी मतलब क्या ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं तो ग्राफिक कार्ड में भाई फोकस है। ग्राफिक कार्ड में हमारे पास है GeForce GT710 ये NVIDIA का। तो भाई ये ग्राफिक कार्ड को थोड़ा पुराना लग रहा होगा, 3 साल पुराना है ग्राफिक कार्ड, मतलब नया ही खरीदा है पर मॉडल पुराना है। नहीं तो आपको लगेगा कि हम सेकंड हैंड चीजें खरीद रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। ये ग्राफिक कार्ड बहुत बढ़िया है, पर आप इसे सिर्फ गेमिंग के लिए यूज करने के लिए थोड़ी मुश्किल हो पाती है। मुश्किल मतलब इतना ज्यादा भी नहीं कुछ, पर मुश्किल होती है। भाई तू क्या कहना चाहेगा, इसमें कौन से गेम हो सकते हैं? मीडियम मतलब होगी, पर इसके लिए हमें प्रोसेसर भी अच्छा खरीदना पड़ेगा। वो तो हमारे पास है, प्रोसेसर सरप्राइज है। कौन सा है एंड में? अरे भूल गए क्या? नहीं चलेगी ना कॉल ऑफ ड्यूटी के लिए हाँ भाई ये 2GB का है। और ये हमने बजट की वजह से DDR3 खरीदा है। अगर आपके पास थोड़ा सा ज्यादा बजट है तो आप DDR5 का खरीद सकते हैं। 2GB में ये आपको दुगना परफॉर्मेंस देगा, 4GB के बराबर। और
अगर आपके पास थोड़ा सा और बजट है तो आप खरीद सकते हैं RTX 1030, 1090 वगैरह 1060, इसमें से कोई भी मॉडल खरीद सकते हैं। और 750 GT 750 भी खरीद सकते हैं। तो भाई और ये इसकी प्राइस मुझे पड़ी 3780। भाई बाकियों की प्राइस बताना ही भूल गया। रैम की प्राइस है मतलब लगभग इसके बराबर है 3,500। और भाई कुछ SSD की प्राइस भी मतलब इतनी है 3,000। और अपनी ये HDD है 1 TB, उसकी भी प्राइस इतनी है। मतलब ये सारे प्रोडक्ट भी 12,000 तक प्राइस ले लेते हैं। तो अपना मॉनिटर बताना भूल गया। भाई मॉनिटर का बॉक्स भाई दुकान वाले के पास नहीं है, पर भाई ये मॉनिटर मॉडल नंबर इसका तो खैर पता नहीं, पर मॉनिटर ये हमें 6,000 का मिला है, LG का है। और इसका रिफ्रेश रेट देख के नहीं। और भाई ये मॉनिटर भी अच्छा है, इसकी रिजोल्यूशन 720p है HD, 720p से भी थोड़ी सी ज्यादा है। तो और भाई क्या चीज रह गई भाई अपना अब क्या निकालोगे? प्रोसेसर। भाई इतना उछल रहे हो कि इसके अंदर नहीं है, पीछे अपना पीसी दिख रहा है। तो भाई प्रोसेसर भाई ये नेक्स्ट जनरेशन प्रोसेसर है, बहुत अच्छा है। i5 9 जनरेशन 9400F इसके साथ नहीं आता, मतलब इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड, इसलिए हमने खरीदा है NVIDIA का। इधर आपको दिख भी रहा हूँ भाई, इधर फोकस करते डिस्क्रीट ग्राफिक कार्ड रिक्वायर्ड। तो भाई ये प्रोसेसर ही मुझे लगभग 12,000 का पड़ा है, 12,000। तो भाई टोटल प्राइसिंग इसकी निकाल लेते हैं। भाई एडिशन कौन अच्छी लगता है तू? चल भाई ले लेते हैं, इसका मैच भी टेस्ट हो जाएगा। ले लो मैच के बारे में बोलो ही मत। मेरा तो मैच बहुत अच्छा है, इसलिए कुछ बोलूंगा। करना तो भाई अभी हम ले लेते हैं पहला क्या SSD है। तो भाई मुझे लगता है इसके अंदर बिल भी है इसका। हाँ भाई मिल गया बिल। तो भाई हम अभी इस बिल से ही दिख रहे हैं। तो दोस्त तो भाई ये लगा लेते हैं वापस लगा लेते हैं। तो भाई इसका बिल पढ़ के ही दिखा देता हूँ। इंटेल कोर i5। अरे जल्दी बोलो, रीड करने नहीं आ रहा है क्या? क्या यार बुलक्कड़ हो रहे हो दिन ब दिन। भाई स्टूपिड, इसका प्राइस नहीं लिखा। मदरबोर्ड ये 310, ग्राफिक कार्ड 1 TB, हार्ड डिस्क, और ये सर्कल का है अपना भाई। और ये 8GB DDR4 मॉनिटर। ओ भाई समथिंग इज मिसिंग। अबे भाई अब क्या रह गया? ओह नो, इम्पोर्टेंट चीज है कीबोर्ड और माउस। तो भाई इसके ऊपर भाई ये पकड़ के खड़ा हो जा, इधर नजदीक भाई दोनों दिख रहा है। अरे ओ भाई ये बॉक्स उल्टा हो गया। ठीक बस। भाई ये मल्टीमीडिया कीबोर्ड है भाई, सब कीबोर्ड का यही लिखा होता है। तो भाई अब ऑप्टिमल माउस है, ये माउस आपको पिक्चर से दिख रहा होगा कितना अच्छा। ये ऑप्टिकल है भाई ऑप्टिमल बोल रहा है। तो भाई अभी इसके बारे में बात करें तो इसके अंदर शायद भी होगा भी। अरे अब मैंने कुछ और ही निकाला है। अरे भाई माउस अब क्या रह गया? तू चुप बैठ भाई। आप देख रहे हैं इसके अंदर इसके वारंटी कार्ड वगैरह भी है, CD है वगैरह सब कुछ है। जल्दी ढूंढो। नहीं भाई यही भी है, इसके अलावा कुछ नहीं है। तो भाई इसकी प्राइस हमें खुद ही निकाल लेते हैं, बिल में नहीं हो चुके हैं। तो भाई प्राइस में आपको बताना चाहता हूँ। पहले हमने क्या खरीदा था, अपना वो क्या बोलते हैं उसको, इंटेल का ग्राफिक कार्ड प्रोसेसर, i5 प्रोसेसर। उसकी कीमत थी 13,000 रुपए। 13,000 रुपए लिख ले, मतलब अपने मन के अंदर। और अपना DDR4 का रैम, उसकी कीमत थी 3,500। 3,500 तो गिन ले, बता कितना हुआ। कितने? 16,500 हुआ। और अपना क्या वो ग्राफिक कार्ड भी उतना है, तो वापस निकले 20,000 हुआ। हाँ भाई इसकी मैथ सच में अच्छी है। तो 20,000 हुआ इधर ही। और अपना मॉनिटर 6,000, 26,000। और अपना क्या बोलते हैं उसको, सॉरी सीगेट की अपनी हार्ड डिस्क, उसकी भी प्राइस क्या है, हाँ 3,500, वो भी हुआ 23,000।
23,000 23,500 23,500 और प्लस अपनी SSD की 20,000 नहीं भाई SSD की प्राइस कितनी है? अब मुझे क्या पता। SSD की प्राइस 3,000 है, मतलब 33,000 हुआ इधर ही। और बचा हुआ क्या तो लिया है हमने, कुछ तो लिया है। हाँ भाई हम इसका प्राइस तो भूल ही गए। क्या लिया है भाई तुमने? भाई अरे सर्कल का ये मतलब बॉडी वो भी 3,000 की है, नहीं 1700 की है। मतलब इधर हुआ 35,000, राउंड फिगर पकड़ लेते हैं 35,000। और माउस वगैरह मुझे 2,000 का मिले, 37,000 का सब कुछ पड़ा है मुझे कुछ। हाँ भाई अपना मदरबोर्ड रह गया, तो 39,000 3,000 का मदरबोर्ड पड़ा है। तो ओवरऑल इसकी प्राइस ये हुई। तो अगर आपको ये पीसी बिल्ड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आपको सारा सामान मिल जाएगा। तो ये पीसी बिल्ड आप भी करना, अच्छा है। और इसके अंदर अभी हम बहुत सी गेमिंग करेंगे, अपना पुराने पीसी का डाटा भी इसके अंदर डाल लिया है। तो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे।